तो है गाइस मायने बीके ब्लॉग यूट्यूब चैनल। और आज के ब्लॉग में देख सकते हो, पहले टंकी फुल करते हैं फिर खेत में लेके चलेंगे। भैया हो गई फुल, देख ही सकते हो। अब खेत में ले जा रहा हूँ ट्रैक्टर दोस्तों, क्योंकि जोतना है अभी बहुत बाकी है, तो लेके चलता हूँ क्योंकि बना नहीं पाता हूँ फिर वापस बनाता हूँ, क्योंकि ज़्यादातर ब्लॉग बनाने की आदत तो नहीं है दोस्तों, जो भी ट्राई करता हूँ। और ये हम वापस आ गए। पाइप तो थोड़े बहुत न बाजू में दिक्कत दे रहे थे, तो उसको सीढ़े पे फगाया। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के साथ दोस्तों, क्योंकि ज़्यादातर मैं इतना ही बना पाता हूँ।